अपनी कुछ हिंदी कविताएं लेकर आप सबके समक्ष प्रस्तुत हुआ। दो पंक्तियों से शुरू करूंगा, दो पंक्तियों से ख़त्म और बीच में दो कविताएं। तो अपनी ये ड्यूअल लाइफ आप सबके सामने रख रहे हैं कि ढूंढ रहा फिरता गलियों में फिर खोए सपनों का डेरा, ढूंढ रहा फिरता गलियों में फिर खोए सपनों का डेरा, जहां सुनहरी कविताएं हों वही महल सपनों का मेरा। और आज आप सब यहां एक सपनों का महल सजाने आए हैं। बहुत बहुत आप सबका स्वागत एंड थैंक यू आप लोगों को कि आपने ये मंच दिया है। हम कविता पर आते हैं सीधा। संभालूं तो खुद को मैं कैसे संभालूं, संभालूं तो खुद को मैं कैसे संभालूं, तमाशा बन फिरता मैं क्या क्या कर डालूं, संभालूं तो खुद को मैं कैसे संभालूं, तमाशा बन फिरता मैं क्या क्या कर डालूं, अंधेरा घना है गहरी ये बातें, ये दिल भी है गहरा मैं लिख के बता दूं, संभालूं तो खुद को मैं कैसे संभालूं, तमाशा बन फिरता मैं क्या क्या कर डालूं, अंधेरा घना है गहरी ये बातें, ये दिल भी है गहरा मैं लिख के बता दूं। और मोहब्बत में हिसाब बहुत लोग लगाते हैं यहाँ, तो हिसाबे मोहब्बत में किससे लगाऊं, हिसाबे मोहब्बत में किससे लगाऊं, गर सोया है कोई मैं कैसे जगाऊं, हिसाबे मोहब्बत में किससे लगाऊं, अगर सोया है कोई मैं कैसे जगाऊं, वो जब भी जगेगा तो दूजे की खातिर मैं लड़ता हूं खुद से अब खुद को मनाऊं। और मेरे दोस्त बड़े अजीब हैं, तो मैं कुछ जैसे लिख के पोस्ट करता हूं व्हाट्सएप स्टेटस वगैरह पे, तो बोलता है भाई तुम इतना सैड लिखते हो तो तुम मत पोस्ट किया करो, पढ़ के एकदम दुखी हो जाते हैं, पूरा मूड ख़राब हो जाता है। तो हमारे एक दोस्त ने, बड़े अजीज दोस्त ने ऐसा कुछ दिन पहले कहा, तो हमने सबसे पहले उसको ब्लॉक किया और फिर कुछ लिखा कि कोई आके है कहता मैं गम लिख रहा हूँ, कोई आके है कहता मैं गम लिख रहा हूँ, अब कैसे मैं कह दूँ कि कम लिख रहा हूँ, कोई आके है कहता मैं गम लिख रहा हूँ, अब कैसे मैं कह दूँ कि कम लिख रहा हूँ, मैं गिरता संभलता हूँ शब्दों पे चलता, मैं कल आजकल में भी पल लिख रहा हूँ, कोई आके है कहता मैं गम लिख रहा हूँ, अब कैसे मैं कह दूँ कि कम लिख रहा हूँ, मैं गिरता संभलता हूँ शब्दों पे चलता, मैं कल आजकल में भी पल लिख रहा हूँ। और हम जैसा चाहते हैं हमें हर चीज़ वैसी नहीं मिल सकती, तो न सूरज संग मेरे न चंदा मेरा है, न सूरज संग मेरे न चंदा मेरा है, न आकाश मेरा न भूतल मेरा है, मैं मन से हूँ जैसा हूँ दिखता भी वैसा, ये स्याही है मेरी और दिल ये मेरा है। कुछ बातें पुरानी होती हैं होने दो, कहानी है दिल की रोती है रोने दो, बताना ये तुम भी किसी दिन किसी को कि जलती हुई बाती सोती है सोने दो, किताबों की बातें हैं सारी ये झूठी, रिवाजों की बातें हैं सारी ये झूठी, कुछ वादे निभा के खो जाते हैं सारे ये अपने पराए की बातें हैं झूठी। और बनावट के रिश्ते संजोते हैं कैसे, बनावट के रिश्ते संजोते हैं कैसे, खुशियों के बीज ये बोते हैं कैसे, मिलते मुस्काकर फिर पीठ में खंजर है कातिल ये सारे ये सोते हैं कैसे, न दुख अब जताना कि लोग हैं हंसते, खुशी ना बताना कि लोग हैं हंसते, वो हंसते रहेंगे हम बढ़ते रहेंगे, अब कुछ न समझाना कि लोग हैं हंसते। और सुनने सुनाने को कितना सजा दूं, हर लेखक यही सोचता है, अब सुनने सुनाने को कितना सजा दूं, ये आंसू अनदेखे हैं कितना बहा दूं, है महंगा दिल मेरा मैं लायक ना इसके, है महंगा दिल मेरा मैं लायक ना इसके, संभालूं तो खुद को मैं कैसे संभालूं, संभालूं तो खुद को मैं कैसे संभालूं। एक और कविता और फिर वाणी को विराम दूंगा। तो इस कविता को शीर्षक दिया है आम आदमी। एक आदमी मैं आम हूँ, ये आप सब अपने आप से रिलेट करना और पसंद आए तो तालियां बजाना। एक आदमी मैं आम हूँ, मैं काम हूँ आराम हूँ, एक आदमी मैं आम हूँ, मैं काम हूँ आराम हूँ, पैसा हूँ तो हराम हूँ, मैं देश की आवाम हूँ। एक आदमी मैं आम हूँ, मैं काम हूँ आराम हूँ, पैसा हूँ तो हराम हूँ, मैं देश की आवाम हूँ, दंगा हूँ मैं जाम हूँ। हम सब दिल्ली NCR के ट्रैफिक में ट्रैवल कर रहे हैं। दंगा हूँ मैं जाम हूँ, और मैं बनारस से हूँ इसलिए अगले दो पंक्तियाँ। दंगा हूँ मैं जाम हूँ, गंगा हूँ मैं धाम हूँ,
दंगा हूँ मैं जाम हूँ, गंगा हूँ मैं धाम हूँ, मौला भी हूँ कभी राम हूँ, मैं हिंद हूँ मुसलमान हूँ। और आप सबका साथ मिल रहा है, आप सब यहाँ बैठे हैं, तो यारों के संग एक शाम हूँ, यारों के संग एक शाम हूँ, मैं प्यार का पैगाम हूँ, अंकुश तो बस मैं नाम हूँ। यारों के संग एक शाम हूँ, मैं प्यार का पैगाम हूँ, अंकुश तो बस मैं नाम हूँ, एक आदमी मैं आम हूँ। रात्रि की दो पंक्तियाँ कहकर विदा लूँगा। तो ये दो पंक्तियाँ हर आर्टिस्ट की तरफ से, हर आर्टिस्ट के लिए, कि मेरे हुनर की, मेरे शब्दों की, मेरे हुनर की, मेरे शब्दों की बातें बार बार होनी चाहिए। लगता है ना ऐसा कि मर जाएं, मिट जाएं, लेकिन हमारा काम लोगों के दिलों में हमेशा रहे। मेरे हुनर की, मेरे शब्दों की बातें बार बार होनी चाहिए। मैं ज़िंदगी खुल के जी रहा हूँ क्योंकि मेरी मौत यादगार होनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।